28 मार्च को म्यांमार में भीषण भूकंप आया और पल भर में सब कुछ तहस-नहस कर चला गया। 7.7 तीव्रता के भूकंप के झटकों से न केवल म्यांमार बल्कि थाईलैंड भी सिहर उठा। थाईलैंड में निर्माणाधीन एक गगनचुंबी इमारत भी भूकंप के झटकों की चपेट में आ गई। भूकंप के चौथे दिन थाईलैंड के बैंकॉक से ये तस्वीरें सामने आई हैं, जहां रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। जेसीबी के जरिए मलबा हटाया जा रहा है। मलबा लिए बड़े बड़े ट्रक वहां से निकलते दिख रहे हैं। मौके पर एक नहीं कई जेसीबी की गाड़ियों को कार्यरत देखा जा सकता है। इस दौरान बड़ी संख्या में वहां के मीडिया कर्मियों को भी देखा जा सकता है, जो पल पल की खबर अपने देशवासियों तक पहुंचा रहे हैं। थाईलैंड इन भूकंप के झटकों से उबरने की पुरजोर कोशिश कर रहा है, हालांकि अभी इसमें कुछ वक्त लगने वाला है। गौरतलब है कि 7.7 तीव्रता के भूकंप के बाद कई और हल्के झटके भी आए। ऐसे में लोग सहम उठे। दूसरे देशों से छुट्टियां मनाने या किसी काम से बैंकॉक पहुंचे लोगों ने अपने देश लौटना ही ठीक समझा।